हेलो मेरे दोस्तों, आज का वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं बता रहा हूँ कफ और खांसी के बारे में। इन केस आपको कोल्ड हो गया, उसके बाद खांसी स्टार्ट होता है और रुकता नहीं, तो ब्लड प्रेशर है तो भी खांसी आता है, ये इम्पोर्टेंट है। तो आपका ब्लड प्रेशर भी आपको चेक करना पड़ेगा। इन केस आपको खांसी रुकाने के लिए, कफ रुकाने के लिए ये ड्राइमाइलिन सिरप को पीने पड़ता है दिन में 3 बार। इफ़ेक्टिव कफ रिलीफ देख लीजिए, और मसल्स इसमें लिखा है दिन में 3 बार लेने का, देख लीजिए। ये सिरप ऑनलाइन में मिलता है कि देखने का। स्टोर बिलो 30 डिग्री, प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइट, कीप ऑल मेडिसिन आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन। देख लीजिए, सब कुछ इसमें लिखा है कैसा लेने का बोल के। ये सिरप है कफ को कम करने के लिए। If you have cough, so take this medicine daily 3 times, morning, afternoon, and night. Like 120 ml syrup is there. At least you can take 5 ml daily 3 times. It is good for stop your cough. Thanks for watching and keep support my Robert News. My name is Robert. I did MBBS in medicine. So please subscribe my channel and press bell button. Thanks for watching and keep support my Robert News. लीजिए, अभी मैं ओपन किया है, कोल्ड स्टोरेज में था इसको, इसलिए थोड़ा ठंडा है। देख लीजिए, ऐसा रहता है कफ सिरप। इसमें सब कुछ लिखा है, मैन्युफैक्चर डेट, एक्सपायरी डेट, सब कुछ इसमें लिखा है। 5 ml आपको लेना पड़ता है, और स्टोर बिलो 30 सेल्सियस डिग्री में ये रखने का, और प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइट में भी इसको सनलाइट में नहीं रखने का। देख लीजिए, क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ, MBBS स्टडी किया है इन मेडिसिन में, तो आपको जानकारी देगा। इन केस आपको कफ है तो ये सिरप लेने का डेली 3 टाइम।